एक सांस लेंगे, छोड़ देंगे, ढीला। एक सांस लेंगे, छोड़ देंगे, लूज। रिलैक्स। सांस लेंगे, छोड़ देंगे, सांस लेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। एक सांस लेंगे, बड़ी सांस लेके छोड़ेंगे, छोड़ देंगे। एक बड़ी सांस लेंगे सर, फिर से सांस लेंगे, छोड़ देंगे। लूज रखेंगे, फिर से लूज रखेंगे, छोटी लूज रखेंगे। छोड़ देंगे, एक सांस लेंगे, छोड़ देंगे, लूज छोड़ देंगे, एक सांस लेंगे, लूज। उठ के बैठ जाएंगे सर। लूज रखें, रिलैक्स। थोड़ा सा वॉक करें। आज हमारी एक पेशेंट है सर, आपका नाम बताएं। मेरा नाम रामचंद्र तांबे और आप कहाँ से हो? मैं बम्बई से हूँ। जे हॉस्पिटल में मैं खुद काम करता हूँ एज ए लैब टेक्नीशियन। ओके, और आपको क्या प्रॉब्लम था सर? मुझे एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलोसिस पिछले 30 से 32 साल से था। ओके, और हमारे यहाँ आपने कितने सेशंस करवाए? सर के पास मैंने करीबन 6 सेशंस कराए, जिसमें 2 बरसात के कुछ 2 महीने गया। ओके, लेकिन जो भी हमारे 5-6 सेशन हुए तो सर आपका जो नेक का मूवमेंट पहले रिस्ट्रिक्टेड था, डॉर्सल का मूवमेंट रिस्ट्रिक्टेड था, लंबर का भी आपका काफ़ी रिस्ट्रिक्टेड था, तो ओवरऑल आपका स्पाइन जो है ये रिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट में था। अभी आप गर्दन की मूवमेंट, नेक की मूवमेंट करके बताएंगे सर? पहले आप ये कर सकते थे? नहीं सर, मेरी पूरी मूवमेंट ही रेस्ट्रिक्टेड थी। हाँ। गर्दन की, जी। बैक की। एक्चुअली मेरा जो फ्यूजन हुआ था सैक्रोलम्बर रीजन में, फिर बाद में ऊपर आते गया तो पूरा इस टाइप ऐसा मेरा स्ट्रक्चर हो गया था। मैं ऐसा एक्चुअली राइट साइड में से झुका हुआ था जी। तो इन 6 सेशन में सर ने मुझे ऐसा सीधे खड़े रहने को, मुझे मैं अभी रह सकता हूँ और एक पर्सनैलिटी में कॉन्फिडेंस आ गया कि मैं भी ठीक हो सकता हूँ। और सिर्फ रिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट नेक की थी, स्पेशली आप नेक नहीं घुमा पाते थे? नेक नहीं घुमा पाते थे जरा भी। ऐसे तो इतने तक ही थी साइड में। हाँ। और ये तो बेंट ही नहीं होता था, ये तो ऐसा सीधा ही रहता था। तो सर आपको हमारी ट्रीटमेंट से सेटिस्फेक्शन लग रहा है? बहुत सर, क्योंकि मैं जब से मुझे वो प्रॉब्लम चालू हुआ, क्योंकि मैं पैरामेडिकल फील्ड में हूँ,
तो मुझे सर्जरी अवॉइड करनी थी और स्टेरॉइड्स जो स्ट्रॉन्ग केमिकल्स रहते हैं वो अवॉइड करने थे। तो मुझे सिर्फ एक्सरसाइज की वजह से ठीक करने वाले कोई ट्रीटमेंट मैं ढूंढ रहा था। तो इंटरनेशनल लेवल पे ये दिख रहे थे कुछ कायरोप्रैक्टर, लेकिन अपने इंडिया में नहीं थे। लेकिन क्या बोलते हैं, मेरा टाइम अच्छा है कि मुझे आप सर जैसे एक्सपर्ट अपने यहाँ मिले, क्योंकि मुश्ताक सर से जैसे हमको मिले तो बहुत ही मेरे लिए तो ये एक क्या बोलेंगे मेरा नया लाइफ है। क्योंकि जो मैं लाइफ जी रहा था एकदम मुझे मीन्स जी उम्र थी मेरे काम करने की, तो उस उम्र में मैं बूढ़ा महसूस कर रहा था खुद को। और मेरे काम में भी रेस्ट्रिक्शंस आ रहे थे। मुझे एक काम किया तो मैं पूरे दिन भर लेथार्जिक पड़ा रहता था दर्द से। ठीक है, आज मैं मल्टीपल वर्क एक साथ कर सकता हूँ, वो भी कॉन्फिडेंटली, और वो भी एक अच्छे पोस्चर में कर सकता हूँ विदाउट मेडिसिन। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है। और सर हमारे साथ है और मुंबई आ रहे हैं, इसमें मुंबई के लोगों के लिए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने ये विदाउट मेडिसिन विदाउट सर्जरी से सर ठीक करे तो वो आए और खुद एक्सपीरियंस करे। मेरे कुछ जो पिछले फ़ोटो थे वो शायद मैं सर को दे सकूँ, मैं दे दूँगा। आप देख सकते हैं कि मैं कैसा था और सर ने मुझे कैसा बना दिया है। थैंक यू सर। थैंक यू।